दिख रही होगी 9-9 सेकंड की। तो ये वाले आप वीडियो पे देख सकते हो। क्या वजह बताऊं तुम्हें चाहने की, बस तुम अच्छे। एंड ये वाला वीडियो पे आप देख सकते हो जो मैंने इंस्टाग्राम डाउनलोड वाला ऑप्शन ऊपर जो आप लोग को दिख रहा है वहाँ से डाउनलोड किया था। यहाँ पे हमें फुल साउंड मैंने कर दिया, फिर भी आप लोग को साउंड सुनाई नहीं दे रहा है। एंड इस क्या वजह बताऊं तुम्हें विदाउट एप्लीकेशन के आप लोग को जो है डाउनलोड करना, लाइव प्रूफ आप लोग के सामने विदाउट एप्लीकेशन के, बिना किसी वेबसाइट के यहाँ पर मैंने आप लोग को रील्स को जो है डाउनलोड करके साउंड भी यहाँ पर। ओके सो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आई होप कि आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। सो मैं भी बहुत अच्छी हूँ गाइस। इतने दिन से वीडियो नहीं आ पा रही थी क्योंकि प्रॉब्लम थी, मैं तबीयत मेरा ठीक नहीं था। लेकिन आज मैं इस वीडियो में आप लोग का प्रॉब्लम सॉल्व करने वाली हूँ। आप लोग का प्रॉब्लम ये है कि आप लोग अब पहले जो आप इंस्टाग्राम रील्स को जो डाउनलोड करने जाते थे, तो पहले तो हम इंस्टाग्राम पर आ जाते हैं। इंस्टाग्राम पर आने के बाद प्रोफाइल वाले पे आते हैं। एंड प्रोफाइल वाले पे जब हम जाते थे तो कोई भी हमको इंस्टाग्राम, मान लो हमें ये वाला इंस्टाग्राम को अपने गैलरी में सेव करना, व्हाट्सएप स्टेटस लगाना या फिर कहीं भी अदर प्लेटफॉर्म पे हमें शेयर करना होता है, तो पहले हम इसको डाउनलोड करते थे। तो डाउनलोड करने के लिए हमें क्या वजह बताऊं तुम्हें चाहने की, बस तुम अच्छे। तो हम इसको शेयर वाले पे क्लिक करते हैं, ऐड रील टू स्टोरी पे हम क्लिक करते हैं। जब हम स्टोरी पे लगाते हैं तो स्टोरी पे लगाने के बाद ऊपर आप लोग देख सकते हो डाउनलोड का ऑप्शन जो ये। क्या वजह बताऊं तुम्हें चाहने की, बस तुम अच्छे लगे डाउनलोड करते और इश्क हो गया। लेकिन आप क्या वजह बताऊं तुम्हें चाहने की, बस तुम अच्छे लगे करके दिखा दे रही और इश्क हो गया। हमें थोड़ा सा क्या वजह बताऊं तुम्हें चाहने की, बस तुम। ओके क्या वजह बताऊं तुम्हें चाहने की, बस तुम अच्छे लगे। डिस्कार्ड कर देते हैं। और डिस्कार्ड करने के बाद बैक आ जाते हैं। बैक आने के बाद हम अपने व्हाट्सएप स्टेटस पे चलते हैं। व्हाट्सएप पे चलते हैं, चेक करते हैं कि ये वाले जो हमने अभी जो इंस्टाग्राम रील्स को जो डाउनलोड किया है, डाउनलोड वाले ऑप्शन से स्टोरी पे लगा के, तो हमारा साउंड यहाँ पर सुनाई दे रहा है कि नहीं दे रहा है। तो यहाँ पर हम इंस्टाग्राम पे आते हैं। चलिए हम इंस्टाग्राम पे चलते हैं। सो गाइज, हम इंस्टाग्राम पे आ चुके हैं। सो इंस्टाग्राम पे आने के बाद स्टेटस पे जाते हैं। उसके बाद हमको यही वाला रील्स को जो है सिलेक्ट कर लेते हैं गैलरी में आके। सो गैलरी में आ गए हम। सो यही वाला हमने जो है रील्स को जो डाउनलोड किया, तो इसको मैं जो है पहले ऑन करके देख लेती हूँ। इस पर क्लिक करती हूँ, देखती हूँ साउंड सुनाई दे रहा है कि हमें नहीं दे रहा है। तो यहाँ पे फुल साउंड भी कर देते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं ये वाले रील्स का जो ये वाले वीडियो का मैंने फुल साउंड कर दिया, फिर भी जो है साउंड सुनाई हमें नहीं दे रहा है। तो आप लोग का यही प्रॉब्लम था। ये प्रॉब्लम का इस वीडियो में 100% सोल्यूशन मिलने वाला है। बस आप लोग को वीडियो को ध्यान से देखना है। मैं आप लोग को इस वीडियो में 100% सोल्व करके बताऊंगी विदाउट एप्लीकेशन। आप बिना एप्लीकेशन के रील्स वीडियो डाउनलोड कर सकते हो। एंड उसके जो है कहीं भी आप उसको अदर प्लेटफॉर्म पे, व्हाट्सएप स्टेटस या फेसबुक स्टोरी पे या फिर कहीं पे भी आप शेयर कर सकते हो। सो उसके लिए हमें चलना है इंस्टाग्राम पे। तो दोस्तों, तब तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से यार इस वीडियो को लाइक कर दो। चैनल पे नए हो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल प्रेस कर लेना, ऐसी अमेजिंग एंड इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए। तो हमें प्रोफाइल वाले आइकन पे आना है। सो यहाँ पर प्रोफाइल वाले आइकन पे दोस्तों हम आ चुके हैं। एंड उसके बाद रील्स पे जाना है। एंड इसी रील्स, यही वाला जो हमने वीडियो को जो डाउनलोड किया है, तो यहाँ पर मैं क्या वजह बताऊं तुम्हें चाहने की, लेकिन इसी वाले वीडियो को बस तुम अच्छे लगे लाइव और इश्क हो गया। क्या करना है, क्या वजह बताऊं तुम्हें चाहने। शेयर वाले ऑप्शन पे हमें आना है। ऐड रील टू स्टोरी पे हमें क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको अपना रील्स को जो है पहले सेट, क्या वजह बताऊं तुम्हें चाहने की, सेट करना है। बस तुम अच्छे लगे सेट कर लिए और इश्क हो गया। स्टोरी पे लगाना है। तो अब आप लोग सोच रहे हैं हमें स्टोरी पे लगा के साउंड कैसे सुनाई देगा। तो दोस्तों आप वेट करो, मैं आप लोग को लाइव प्रूफ दिखाती हूँ। तो शेयर पे हमें क्लिक करना है। बस तुम, तो हम यहाँ पे शेयर कर दिए। तो हमें तब तक वेट कर लेना कि हमारी जो है स्टोरी तब तक अपलोड नहीं हो जाती, तब तक हमें यहाँ से बैक नहीं आना है। तो थोड़ा देर हमें वेट कर लेना। तब तक हमारा, अगर आप लोग का नेट स्लो नहीं होगा तो जल्दी आपका स्टोरी अपलोड हो जाएगा। पर यहाँ पे मेरा नेट स्लो है, इसीलिए थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो पोस्ट हो रहा है। तो थोड़ा सा वेट कर लेते हैं हम गाइस। सो गाइज़, हमारा जो है इंस्टाग्राम पे जो ये वाला स्टोरी हमने जो अभी जस्ट अपलोड किया है, वो आप देख सकते हैं यहाँ पर अपलोड हो गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ भी साउंड है और इश्क हो गया। तो हम अब बैक आ जाते हैं। अब चलते हैं, हम चेक करके देख लेते हैं अपने गैलरी में, या फिर आप कहीं से भी चेक कर सकते हो। तो यहाँ पर हम गैलरी वाले ऑप्शन पे आ जाते हैं।
गैलरी वाले ऑप्शन पे आने के बाद यहाँ पे वीडियो वाले ऑप्शन पे चलते हैं। वीडियो वाले ऑप्शन पे देख सकते हैं दोस्तों, 2 वीडियो आप लोग को दिख रही होगी 9-9 सेकंड के। तो ये वाले आप वीडियो पे देख सकते हो। क्या वजह बताऊं तुम्हें चाहने की, बस तुम अच्छे। एंड ये वाला वीडियो पे आप देख सकते हो जो मैंने इंस्टाग्राम डाउनलोड वाला ऑप्शन ऊपर जो आप लोग को दिख रहा है वहाँ से डाउनलोड किया था। यहाँ पे हमें फुल साउंड मैंने कर दिया, फिर भी आप लोग को साउंड सुनाई नहीं दे रहा है। एंड इस क्या वजह बताऊं तुम्हें, विदाउट एप्लीकेशन के आप लोग को जो है डाउनलोड करना, लाइव प्रूफ आप लोग के सामने विदाउट एप्लीकेशन के, बिना किसी वेबसाइट के यहाँ पर मैंने आप लोग को रील्स को जो है डाउनलोड करके साउंड भी यहाँ पर सुनाई दे रहा है। सो गाइस, वीडियो अच्छी लगी, अमेजिंग लगी, यूज़फुल लगी तो प्लीज़ यार इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। स्पेशल वीडियो आप सबके लिए था क्योंकि आप लोग डीएम कर रहे थे, बहुत सारा आप लोग का डीएम एंड वीडियो के नीचे कमेंट भी आ रहा था। तो वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर करना मत भूलना। तो मिलते हैं किसी इस तरह के मस्त एंड अमेजिंग वीडियो में, तब तक फ्रेंड्स टेक केयर, बाय।